Hey guys, welcome back to the channel. So I hope you guys are doing well. So in today's session, we are going to discuss a complete roadmap to become a data analyst. So there is no surprise in the fact that data science is growing at a massive rate. So it is predicted that by end of 2023, it is going to hit more than 400 billion of market. Okay, so with the higher demand, the data science is divided into three parts, or you can say into three segments. The first one is the data scientist, then we have a data engineer, and then we have a data analyst. Okay, so the thing here is in the ongoing market, the demand is surpassing the supply. What does that mean is we do not have the capacity to fulfill. चीज़ मैं बता रहा हूँ नॉन आईटी बैकग्राउंड वालों के लिए कि अगर आप इंजीनियर नाम सुनते हो तो आपके दिमाग में क्या आता है कि काफ़ी टाइप के इंजीनियर्स होते हैं. सो यहाँ हम डिस्कस कर रहे हैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स के बारे में, ठीक है. तो बेसिकली जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं मोस्टली लाइक द मार्केट इज डिवाइडेड इंटू वेरी फ्यू टेक्नोलॉजी लाइक जावा, जावा स्क्रिप्ट और सी शार्प, सी प्लस प्लस, सी. सो दीज आर सम कोर टेक्नोलॉजी विच वी हैव बीन टाउट इन दउट. यहाँ पे जो हमारे पास स्किल है मोस्टली द इंजीनियर्स आर वर्किंग ऑन द स्किल. तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा भीड़ है. एवरीबडी नोज ऑल दीज स्किल्स, राइट. सो पीपल आर शिफ्टिंग दियर डोमेन फ्रॉम द करेंट एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी टू द डेटा साइंस बिकॉज दे नो दैट इसकी डिमांड बढ़ रही है और सप्लाई इसमें कम है. लेट मी टेल यू वन इम्पॉर्टेंट थिंग. अगर हम बात करें कौन से ऐसे सिटीज़ है जहाँ पे नंबर ऑफ डिमांड्स ज़्यादा हैं डेटा साइंस के, तो उसमें हमारा इंडिया का बैंगलोर सेकंड पोजीशन पे आता है. द फर्स्ट पोजीशन गोज टू सैन जोस, देन वी हैव बैंगलोर, एंड देन वी हैव जेनेवा. सो दीज आर द टॉप थ्री सिटीज इन द वर्ल्ड वेयर डेटा साइंस पोजीशन हैविंग मैक्स नंबर ऑफ डिमांड्स. तो सिंपल और सरल भाषा में समझे तो डेटा एनालिसिस इज अ प्रोसेस ऑफ कलेक्टिंग द डेटा and putting them together in form of statistics, okay? So what is data analyst? Okay, so being a data analyst, you will be working on the real life problem solving scenario in a fast paced world with the evolving technology, okay? There are few responsibility I can count here for the data analyst, okay? So the first one is to gather the data and prepare the report. The second one will be to manage the master data. You will be having access to the create, update, delete everything, okay? You could also be involved in troubleshooting the data and reports. So to become a data analyst, the first thing you need to know is the maths and the statistics, okay? And then we'll be categorizing other skills based on the tech domain and non-tech domain, okay? Okay, so let's see how to build a successful data analyst career, and let's go and see. So if you guys like this kind of content, then please do not hesitate to subscribe the channel and share the content with your friends, okay? So I will explain what are the topics you need to cover under maths and statistics, okay? So these are mandatory skills you need to learn. And uske alawa, hamare paas ek aati hai yahan pe. We can call it as ek domain, okay? And the second thing we'll be discussing is about the non-tech domain, okay? So this is your non-tech. राइट. अब टेक डोमेन के अंदर क्या आएगा? सो बेसिकली विल बी डिस्कसिंग थ्री थिंग्स. सो द फर्स्ट वन विल बी योर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, द सेकेंड थिंग विल बी योर स्किल्स. सो अगर आप टेक डोमेन में जाना चाहते हो, ठीक है, अगर इसके साथ यहाँ जाना चाहते हो या फिर इसके साथ यहाँ जाना चाहते हो, ठीक है, तो अभी हम यहाँ पे हैं, तो यहाँ पे तीन चीज़ें की ज़रूरत पड़ती है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, स्किल्स एंड सम टूल्स यू नो, राइट. तो हम डिस्कस कर लेंगे कौन कौन सा स्किल्स चाहिए, टूल्स चाहिए और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या आपको सीखना चाहिए, ठीक है. बात करें अगर नॉन टेक डोमेन की, राइट, तो यहाँ पे दो चीज़ें होती है. प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यहाँ पे मैंडेटरी नहीं है, सो यू विल हैव ओनली स्किल्स एंड देन इट्स ओके. तो यहाँ पे मैंने मैथ्स और स्टेटिस्टिक्स के डिटेल्स मेंशन कर दिए हैं. चलो देखते हैं मैथ्स में क्या क्या आपको पढ़ना पड़ेगा. तो यू कैन स्टार्ट विथ कैलकुलस, देन स्टैंडर्ड डेविएशन, सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन. मैट्रिक्स ऑपरेशन में दो चीज़ आपको जाननी है, इन्वर्स और ट्रांसपोज. उसके बाद सॉल्विंग लीनियर इक्वेशन यूजिंग गॉसियन एलिमिनेशन, रॉय कॉलन फॉर्म, मैट्रिक्स अप्रोक्सीमेशन, वेक्टर ऑपरेशन, लीनियर मैपिंग, लीनियर अलजेब्रा एंड देन प्रोबेबिलिटी. सो ये ऐसा टॉपिक है ना कि आपको दोनों जगह पढ़नी पड़ेगी, यहाँ पे भी और स्टेटिस्टिक्स में भी, ठीक है. बेसिकली कॉन्सेप्ट तो सेम ही होगा. अब स्टेटिस्टिक्स में देख ले क्या पढ़ना पड़ेगा आपको, तो मीन, स्टैंडर्ड डेविएशन, वेरिएंस, इंप्लीमेंटेशन, ठीक है.
मीन मीडियन मोड तो बेसिकली बेसिक्स है स्टेटिस्टिक्स के, ठीक है। सेकंड की बात करें तो इट इज़ डिस्क्रिप्टिव एंड इन्फ्रेंशियल स्टेटिस्टिक्स। तीसरे में आता है प्रोबेबिलिटी थ्योरी एंड डिस्ट्रीब्यूशन। देन आती है हाइपोथेसिस टेस्टिंग। देन आती है कॉन्फिडेंस इंटरवल्स। देन कोरिलेशन एंड कोवेरियंस। देन कोरिलेशन कोफिशियंट, कोवेरियंस मैट्रिक्स, पियर्सन कोरिलेशन, स्पीयरमैन्स रैंक कोरिलेशन मेजर, केंडल रैंक कोरिलेशन मेजर, एंड देन यू हैव रोबस्ट कोरिलेशन। सो दीज आर सम 15 टू 16 टॉपिक्स यू नीड टू गो थ्रू इन स्टेटिस्टिक्स, एंड देर आर 10 टू 11 टॉपिक्स यू नीड टू गो इन मैथ्स। ओके, सो नाउ लेट्स डिस्कस द टेक डोमेन एंड नॉन टेक डोमेन। ओके, उसके बाद अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं जानते हो तो आपके लिए ये वाली है नॉन टेक डोमेन। अगर आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जानते हो देन आपके लिए ये वाली है, ठीक है। तो अगर प्रोग्रामिंग की बात करें तो आपको पाइथन जानना चाहिए, आर जानना चाहिए, मैटलैब जानना चाहिए, स्काला जानना चाहिए, जूलिया और एसक्यूएल, ठीक है। एसक्यूएल बेसिकली रिलेटेड टू डेटाबेस है ना। अगर स्किल्स की बात करें तो इसमें प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स आपको आनी चाहिए, जो कि ऑलमोस्ट सबके पास ही होती है स्कूल के टाइम से। ये समथिंग ऐसी चीज़ है जिसे सिखाया नहीं जा सकती मोस्टली, है ना। उसके बाद आपके पास डेटाबेस नॉलेज होनी चाहिए। देन डेटा रैंगलिंग आपको पता होना चाहिए। सो कम्युनिकेशन स्किल इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, बिकॉज यू विल बी वर्किंग विद द पीयर्स एंड यू शुड बी इफेक्टिवली एबल टू कम्युनिकेट वॉट यू आर डूइंग और वॉट यू वॉन्ट टू नो और वॉट इज़ एक्सपेक्टेड फ्रॉम अदर गाइज विच विल हेल्प यू। ओके, टूल्स की बात करें तो इसमें आपको एमएस एक्सेल जानना चाहिए, फिर रैपिड माइनर एंड देन टेबल्यू। ओके, सो दीज आर द थ्री टूल्स विच यू शुड बी नोइंग इफ़ यू आर गोइंग फॉर द टेक डोमेन डेटा एनालिस्ट। ओके, नॉन टेक डोमेन की अगर बात करें तो यहाँ पे देखो प्रोग्रामिंग मिसिंग है, बिकॉज प्रोग्रामिंग इज नॉट अ मैंडेटरी थिंग हियर। सो बेसिकली वी नीड टू चेक ऑन बोथ दिस थिंग्स, स्किल्स एंड टूल्स। ओके, सो स्किल्स में बात करें तो डोमेन नॉलेज आनी चाहिए, मतलब जिस डोमेन में आप काम कर रहे हो उसकी थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए। प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स यहाँ पे भी है। उसके बाद कंप्यूटर स्किल्स, बेसिकली कुछ हार्डकोर स्किल नहीं चाहिए, कंप्यूटर के साथ बेसिक चीज़ें जो हम कर लेते हैं वर्ड एक्सेल वगैरह वही सारी चीज़ चाहिए यहाँ पे, ठीक है। डैशबोर्डिंग, आपको काफ़ी सारे डैशबोर्ड्स वगैरह बनाने पड़ेंगे, तो ये मतलब काफ़ी वीडियोस अवेलेबल है इस पे यूट्यूब पे, आप चेक कर सकते हो इस पे, ठीक है। टूल्स की बात करें तो यहाँ पे एमएस एक्सेल आपको आना चाहिए, पावर बीआई आनी चाहिए एंड एसएपी, ठीक है। एमएस एक्सेल तो हम सब यूज करते हैं डेली लाइफ में। उसके बाद एसएपी और पावर बीआई ऐसा चीज़ है जो कि आपको पहली बार, इनकेस अगर आपका एक्सपीरियंस नहीं है तो पहली बार आप सुन रहे होंगे, ठीक है। बट इसको हम यूज कर सकते हैं, विद द फ्री सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है, आप सर्च कर सकते हो, ठीक है। सो दैट वाज ऑल गाइस, दिस इज़ व्हाट आई वांटेड टू डिस्कस फॉर द रोड मैप टू बिकम ए डेटा एनालिस्ट। ओके, अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, आई विल ट्राई टू आंसर इट। ओके, सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय, टेक केयर।